हेलो दोस्तों, आपका भी डिस्पेंसर वाटर मोटर जो कि इस प्रकार से ख़राब हो चुका है। देखिए इसमें इसका पिन सर्किट देखिए, पिन सॉकेट जो रहता है इसका देखिए, पिन सॉकेट का देखिए लूज हो चुका है। ये लूज होने के कारण देखिए ऑन नहीं होता। देखिए इसको हम दबा के ऑन कर रहे हैं, पिन को देखिए ऑन हो रहा है। अब पिन को हटा देंगे तो ऑन नहीं होगा। देखिए ये पिन लूज है, इसी प्रकार से ये ऑन नहीं होता। इसको हम सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद देखिए इसको पकड़ के हम चला रहे हैं तो देखिए कितना बढ़िया चल रहा है। और उसके बाद ऐसे बिना पिन हटा के चलाते हैं तो नहीं, ऑन नहीं हो रहा है, क्योंकि इसका सोल्डिंग ड्राई हो गया है। इसलिए सोल्डिंग करेंगे इसको, और देखिए उसके बाद ऑन हो जाएगा बढ़िया से। देखिए उसको हम दबा के करें तो ऑन हो